सो फ्रेंड, इस्तांबुल में मुझे सबसे मज़ेदार बात ये लगती है कि आप मेरे पीछे देख लो, यहाँ पे काम चल रहा है। एक्चुअली में हुआ ये था कि यहाँ पे नाला खुला हुआ था और कुछ लोकल लोगों ने देखा, गवर्नमेंट पे कंट्रोल सेंटर पे कॉल करा और आधे घंटे के अंदर यहाँ पे वर्कर्स आ गए और काम भी चलना शुरू हो गया। काम भी कर रहे हैं और कंप्लीट हो जाएगा, मतलब 2-3 घंटे में तो हो ही जाएगा। और इस चीज़ को बंद कर रहे हैं। इतना फास्ट यहाँ पे सर्विस होती है ना गवर्नमेंट की, मुझे सबसे अच्छी बात यही लगती है।